आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z9 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप अपने फ़ोन से कॉल करते हैं, तो कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कॉल करते समय यानी कि कॉल पे बात करते समय अगर आपकी आवाज़ जो है सामने वाले पर्सन को नहीं जा रही है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना ये है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार ना रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपको अपने फ़ोन का ना ये फाइल का ऐप ओपन करना है। फाइल के इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। यहाँ पर आपको एक क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है, तो आपका नीचे कैच के सामने वाला डेटा ज़ीरो हो जाता है, ठीक है? अगला काम करना है क्या, आपके मोबाइल फ़ोन का जो माइक होता है ना छोटा-सा नीचे की साइड में, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, यानी कि चिपक जाती है धूल-मट्टी, जिसके कारण हमारे मोबाइल फ़ोन से आवाज़ नहीं जाती है। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि माइक को है ना हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है, ठीक है? नीचे आपको ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे ना कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना? अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या, मोबाइल फ़ोन का ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे, तो अगले पेज में सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है? इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे ना, इससे आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?